Hello guys, very warm welcome once again to your favorite channel, that is Lukman IAS Academy. Let's proceed in our today's DTRS, that is Daily Tucker Rapid Series, that is Tucker 10 MCQs based on your current affairs daily. So, aaj ki hamari jo class hai, that is class 125 and we are covering dates 12th and 13th of May 2023. So, the first question for the day, here we go. Which of the following statements is or are, guys remember, not correct. Okay, galat wala statement batana hai hume about the floor test in the legislative assemblies. Right? So, whenever you encounter such type of thing, that is correct or incorrect, it's a very humble request to mark it. Whether you have to provide the correct answer or you have to provide the incorrect answer. Because generally hota kya hai, students hai na, wo correct ko hi dhoondte hain. Incorrect par hamara dimag nahi jata. Okay, so majority of the times it happens that wo question pooch raha hai incorrect wala aur hum correct dhoond kar tick karke chale aate hain aur hamara answer galat ho jata hai. Okay, so what you can see here, what we have to say, not correct, incorrect wala batana hai. So first statement, article 175 clause 2 of the Indian Constitution gives the governor the power to summon the members of the house and call for a floor test. Absolutely correct statement. Governor can call for floor test only after the consultation with the speaker. Absolutely incorrect statement. Then, if it a newly elected government, then he will consult with pro tem speaker. Jab speaker se consult hi nahi karna hai, to fir pro tem ho chahe permanent ho kya lena dena. Right? To ab hum pata chal gaya ki pehla wala statement sahi hai, dusra aur teesra galat hai. To us hisab se hamara answer kya ho jayega? Hamara answer ho jayega D. Bole to 2 and 3 only. Okay guys, so let's see why this question is there in our today's session. Because of this, governors cannot play a role in intra-party skirmishes by calling for floor test, says the Honorable Supreme Court of our country. Okay, so it happened in June 2022. Okay, so Supreme Court ne yahan par bola ki jo us time ke Maharashtra ke governor the Bhagat Singh Koshyari sahab, he mistook a section of Shiv Sena's MLAs as the expression of discontent with Mahavikas Agadi. Okay, and hence the floor test was called. But abhi abhi Supreme Court ne bola ki nahi, wo floor test galat tha. Okay, aur iska misuse nahi hona chahiye. Okay guys, so agar explanation ki baat karoge to ye raha hamara explanation. Statement 1, absolutely correct. Article 175 clause 2 ye power karta hai governor ko. Statement 2 and 3 not correct. The floor test or trust vote, it usually takes place when a new government is sworn in, but the governor can call for it anytime, especially if they doubt that the reigning party does not have a 50%, that is the majority support in the respective Vidhan Sabha or even the Lok Sabha in case of the parliament. Okay, so moving on to the second question for the day, here we go. With reference to Amrit Sarovar mission, consider the following statement. Okay, first statement here we have, it is implemented by Ministry of Jal Shakti. Absolutely wrong. It is not implemented by Ministry of Jal Shakti. It is implemented by Ministry of Rural Development. Okay, Ministry of Rural Development, first thing. Second, it aims to rejuvenate and develop 100 water bodies in each district of country. Galat, 100 nahi, 75 hai, toh second statement bhi galat ho gaya. Third, each site of Amrit Sarovars will be approved by a special Gram Sabha. Yes, this statement is absolutely correct. Toh humara sahi jawab kya ho jayega? Humara sahi jawab ho jayega, that is C, bole toh 3 only. Okay, the first and second statement stands wrong and third statement is absolutely correct. So, kyun hai ye question hamare aaj ke session mein? Aaiye dekhte hain headline kya hai. Okay, so here it is. Over 50,000 water bodies rejuvenated under Mission Amrit Sarovar, says the Ministry of Rural Development. Okay guys, so you can see how wonderful this is. So guys, 75 water bodies ko jo hai karna hai. Okay, rejuvenating at least 75 water bodies in every district of the country.
with the target to build 50,000 Amrit Sarovars by this year, August 15. Okay, 75 per district. Okay, कौन सी ministry? Ministry of Rural Development, right? So that's the particular concern. Okay, so let's move on to the third question for the day. So here we have on our screens. Okay, with reference to objectives of Deep Ocean Mission, consider the following statements. Deep Ocean Mission, right? So it aims to identify potential sites of multi-metal hydrothermal sulfides mineralization along the Indian Ocean mid-oceanic ridges. Absolutely correct. Then, second, it aims to, okay, where it is aiming? It aims to develop unmanned submersible to observe and understand unexplored deep sea areas by direct interventions. Absolutely wrong. Unmanned nahi, manned vehicle. At least three persons, okay, three humans can move in up to 6,000 feet, okay, depth of the sea, right? So manned mission hoga ye, unmanned mission nahi, okay? Third statement. What is this? It aims to develop an integrated mining system for mining polymetallic nodules in Central Pacific Ocean. Pura statement sahi tha, bas Pacific ki jagah, ye hoga Indian Ocean. Okay? So it aims to develop an integrated mining system for Indian mining for polymetallic nodules in the Central Pacific Ocean. Galat, sahi jawab kya hai? Indian Ocean. Okay? So, क्या हो जाएगा इसके लिए हमारा सही जवाब? पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरे और तीसरे गलत हैं. ओके, सो आवर आंसर विल बी ए, बोले तो वन ओनली. ओके, सो गाइज प्लीज रिमेंबर वाई दिस पर्टिकुलर इवेंट, वाई दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज इन न्यूज. सो इट इज हियर. यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह चेयर्स द फर्स्ट स्टेयरिंग कमिटी मीटिंग ऑफ डीप ओशियन मिशन. ओके, सो ब्लू इकोनॉमी को प्रमोट करने के लिए हम जानते हैं कि ब्लू इकोनॉमी क्या है. वो इकोनॉमी जो हमें हमारे समुंदर से मिलती है, समुंदर या महासमुंदर, सी या ओशन से मिलती है. और ये हम जानते हैं कि कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी हो सकती है ये. ओके, हमारे स्टेट्स लाइक तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, केरला, ओके, दे आर ऑल हैविंग वेरी ह्यूज सपोर्ट फ्रॉम दिस टर्म, बोले तो ब्लू इकोनॉमी. ओके, नाउ there are even countries those who are totally dependent on blue economy like Sri Lanka, okay, Maldives, Mauritius, jitni bhi island countries hain, to inka to technically agar hum baat kare to dependent hi hain blue economy pe, yani ki sea aur ocean se nikalne wale products se. Okay, so what you can see here, first ever high level steering committee meeting of deep ocean mission held in New Delhi. Committee consists of whom? Union ministers of state of environment, external affairs, Defense and Finance, in addition to Vice Chairperson of Niti Aayog. And Deep Ocean Mission is part of Government of India's Blue Economy Initiative. Okay, so statement 1, jaisa ki bola gaya, absolutely correct hai. Okay, to identify potential sites of multi-metal hydrothermal sulfides mineralization along the Indian Ocean mid-oceanic ridges. Then second statement galat hai. Kyun? Kyunki manned mission hoga ye. तीन लोगों को 6000 मीटर की गहराई तक ले जा सकते हैं. साइंटिफिक ऑब्जर्वर्स होंगे, साइंटिफिक सेंसर्स होंगे, वैसे ही सूट पहनेंगे, ठीक है. देन स्टेटमेंट 3 भी गलत है. व्हाई? बिकॉज इट एम्स टू डेवलप इंटीग्रेटेड माइनिंग सिस्टम फॉर माइनिंग ऑफ पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स वेयर इन सेंट्रल इंडियन ओशियन. ओके, राइट, सो दैट्स वाई स्टेटमेंट 1 इज करेक्ट, 2 एंड 3 दे आर इनकरेक्ट. चलिए बढ़ते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ, द फोर्थ क्वेश्चन फॉर द डे. सो इट्स विथ रिगार्ड टू एमपॉक्स. ओके, इन द कंटेक्स्ट एमपॉक्स कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. ओके, क्या है पहला स्टेटमेंट? एमपॉक्स रेफर्स टू द फंगल डिजीज कॉल्ड मंकी पॉक्स. सो नहीं, पहला स्टेटमेंट गलत है. इट्स नॉट अ फंगल डिजीज. ओके, वॉट इट इज? इट्स अ वायरल डिजीज. ओके, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया. ओके, सो अब हमारा आंसर देखिए क्या नहीं हो सकता. हमारा आंसर ए नहीं हो सकता, बी नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता, राइट?
तो सही जवाब हमारा क्या हो जाएगा? ओके सॉरी स्टेटमेंट वन अगर मैं उल्टा बोल दिया हमने, सॉरी नॉट करेक्ट बताना है कि देखो यही मिस्टेक होती है जैसे कि मैंने आपसे फर्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस किया था. ओके कि हमें हमेशा ध्यान रखना होता है कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, नॉट करेक्ट पूछ रहा है ओके या करेक्ट पूछ रहा है, तो हमें बताना है इसमें से नॉट करेक्ट कौन सा है. ओके तो जैसे कि हमें पता है कि फर्स्ट स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट. ओके जैसे कि ये फंगल नहीं, ये एक वायरल डिजीज है. ठीक, तुम्हारा आंसर अगर हम बात करें तो हमारा आंसर है डी. ओके टेक्निकली ओके आंसर है हमारा डी, दैट इज फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग, थर्ड सेकेंड स्टेटमेंट इज रॉन्ग एज वेल एज फोर्थ स्टेटमेंट इज ऑल्सो रॉन्ग, ओनली थर्ड स्टेटमेंट इज करेक्ट. और हमें इसमें से क्या ढूंढना है? रॉन्ग. तो रॉन्ग फर्स्ट सेकेंड एंड फोर्थ, तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? डी. ओके तो पहला स्टेटमेंट देखो रॉन्ग क्यों है, बिकॉज एमपॉक्स रेफर्स टू दी फंगल डिजीज, नो इट रेफर्स टू दी वायरल डिजीज. सो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन इज पॉसिबल बट इट डज नॉट स्प्रेड फ्रॉम इन्फेक्टेड एनिमल्स टू ह्यूमंस. बिल्कुल, ये एक जूनोटिक या एक जूनोसिस डिजीज है, तो ये एनिमल टू ह्यूमन ट्रांसफर भी हो सकता है. ओके थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है और फोर्थ स्टेटमेंट भी गलत है. WHO ने ऐसा कोई भी कंसर्न नहीं दिखाया है. ओके सो चलिए ये रहा यहाँ पर ये इवेंट जिसकी वजह से हम ये क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं हमारे जो है टक्कर रैपिड सीरीज के अंदर. सेज मंकी पॉक्स नो लॉन्गर अ पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी. ठीक ओके सो हियर यू कैन सी एमपॉक्स इट इज अ वायरल डिजीज firstly detected where in captive monkeys in Denmark in 1958. okay it is caused by monkeypox virus belonging to the group of orthopovirus which has got two genetics, bole to clades 1 and 2. statement 2 bhi incorrect tha because it is zoonosis as we've already discussed. okay to ye aap dekh pa rahe ho sexual transmission mein bhi possible hai, बॉडी कॉन्टैक्ट के थ्रू भी पॉसिबल है, बॉडी फ्लूइड्स ओके रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स इन सब के थ्रू भी ये पॉसिबल है और जूनोसिस है, एनिमल टू ह्यूमन ट्रांसमिशन भी इसमें पॉसिबल है. ओके स्टेटमेंट 3 करेक्ट, सिमिलर टू स्मॉल पॉक्स लार्ज पार्ट ऑफ वेस्ट एंड सेंट्रल अफ्रीका आर अफेक्टेड बाई एमपॉक्स एंड कॉमन सिम्टम्स ऑफ एमपॉक्स. कॉमन सिम्टम्स क्या क्या हैं? सो रैशेस, फीवर, सोर थ्रोट, गले में दर्द, सर दर्द, मसल्स में पेन, बैक पेन, लो इन एनर्जी, swollen limbs. ओके ये सारे हैं हमारे एमपॉक्स के सिम्टम्स. राइट सो द फिफ्थ क्वेश्चन फॉर द डे, तो यू कैन सी हियर अपने आप में क्वेश्चन कितना बड़ा है और आंसर इसका कितना छोटा होगा, अपने आप में क्वेश्चन ही पूरी इंफॉर्मेशन है. ओके सो इट इज अ यूनिक बायो जियोग्राफिकल एंटिटी सिचुएटेड बिटवीन वेस्टर्न घाट्स एंड ईस्टर्न घाट्स इन साउथ इंडिया, रिच इन एज स्पीसीज, declared as a wildlife sanctuary in 1974, protected area within the Chamrajnagar district of Karnataka, deciduous forests hain, interspersed with moist deciduous, semi-evergreen, evergreen and shola forests, declared a tiger reserve in year 2011, top of white rocky cliffs with tiger reserve is a temple which formed the basis for the name of its wildlife sanctuary. Flora of this reserve include tiger, elephant, leopard, wild dog, bison, sambar, spotted deer, barking deer, four-horned antelope, sloth bear, wild bear and other species. तो बस नाम पता है तो पूरी इंफॉर्मेशन मिल गई है आपको. तो क्या है इसका सही जवाब? Is it Kali? No, it's not Kali. Is it Bhadra? No. Is it Bandipur? नहीं, it is the BRT Tiger Reserve. Okay? यहाँ बहुत सारे illegal जो है हमने resorts खोले हैं. ओके हमने नहीं मतलब लोगों ने, ठीक है इंसानों ने रिजॉर्ट्स खोले हैं, तो इनको बंद कराने का अभी अभी निर्देश जारी किया गया है. तो यू कैन सी व्हाई दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज इन न्यूज, बिकॉज ऑफ दिस रीजन इलीगल रिजॉर्ट्स इन कर्नाटका बीआरटी टाइगर रिजर्व और NTCA ने ओके बोला है कि ये बंद होने चाहिए. ठीक है तो आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं हमारा क्या है एक्सप्लेनेशन. सो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी NTCA directed actions against the illegal resorts in Bilranga Ranganatha Swami Temple, that is BRT Tiger Reserve, as it is against the provisions of the WPA, bole to Wildlife Protection Act of 1972, and eco-sensitive zone under the Environmental Protection Act of 1986. Okay, so the NTCA ne bola ki bhai aisa hai, Section 38(5) of the WPA 1972
बोलता है कि ये सब नहीं होना चाहिए, ठीक, ये बफर जोन है, कोर एरिया है और यहाँ पर किसी भी टाइप का ह्यूमन सेटलमेंट या ह्यूमन मूवमेंट बैन है, ओके। सो बीआरटी बिलरंगा रंगनाथ स्वामी टेम्पल टाइगर रिजर्व, ओके। सो स्टेटमेंट्स देख सकते हैं यहाँ पर आप, अ कोर जोन ऑफ टाइगर रिजर्व कंसिस्ट ऑफ क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट एन एरिया दैट इज केप्ट इनवायलेट फॉर द पर्पस ऑफ टाइगर कंजर्वेशन विदाउट एनी काइंड ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी, ओके। सो लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटीज आर अलाउड इन बफर जोन, ओके, सच एज साइंटिफिक रिसर्च, मॉनिटरिंग, ट्रेनिंग, लिमिटेड रिक्रिएशन एंड एजुकेशन, बस हंटिंग, पोचिंग, वहां रहना, खाना पीना, ये सब अलाउड नहीं है, रिजॉर्ट विजॉर्ट हटाओ वहां से, ओके। चलिए, सो अब हम बढ़ते हैं हमारे सिक्स्थ क्वेश्चन फॉर द डे, ओके। सो हियर वी गो, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट एजेंसी DRDA। अब हमें देखो इसमें बताना क्या है, पहले देख लेते हैं, हमें देखना है करेक्ट इसमें से कौन कौन से हैं, ओके। सो दे आर स्टैट्यूटरी बॉडीज फॉर्म्ड टू इंप्लीमेंट सोशल सपोर्ट एक्टिविटीज ऑफ यूनियन एंड स्टेट एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल, रॉन्ग, दे आर नॉट स्टैट्यूटरी बॉडीज। देन आफ्टर द 73rd अमेंडमेंट एक्ट दे हैव बीन मर्ज्ड विद द डिस्ट्रिक्ट लेवल पंचायत्स इन ऑल द स्टेट्स, दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो रॉन्ग। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, तो सही जवाब हमारा क्या हो जाएगा, सही जवाब हमारा हो जाएगा डी, बोले तो नीदर वन नॉर टू। तो पहली चीज ये देखते हैं कि ये क्वेश्चन हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, हम ये क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर न्यूज, चेंगलपट्टू डिस्ट्रिक्ट करुंजी नेम्ड मॉडल टाउन पंचायत फॉर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, क्या है, द टाउन पंचायत हैज क्रिएटेड सोर्स सेग्रीगेशन फैसिलिटीज ऑफ ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक वेस्ट एंड इक्विपमेंट इन थ्री प्लेसेस थ्रू द फंड्स ओवर रुपीज 50 lakhs फ्रॉम DRDA, बोले तो डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट एजेंसी, ओके। आइए एक्सप्लेनेशन की तरफ बढ़ते हैं। सो स्टेटमेंट वन इज नॉट करेक्ट, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरासेटल एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल इज द डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट एजेंसी, क्रिएटेड एसेंशियली एज अ सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन टू इंप्लीमेंट वेरियस प्रोग्राम्स ऑफ लाइवलीहुड डेवलपमेंट, वेज, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, सोशल सपोर्ट एक्टिविटीज ऑफ द यूनियन एंड स्टेट गवर्नमेंट्स एट डिस्ट्रिक्ट लेवल्स, दीज बॉडीज आर रजिस्टर्ड अंडर सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट एंड दे आर नॉट एनी टाइप ऑफ स्टैट्यूटरी बॉडीज, ओके। तो ये इनका जो है गवर्नेंस कहां से हो रहा है, इनका गवर्नेंस से हो रहा है सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट से, ध्यान रखना इसके लिए कोई भी किसी भी टाइप का हमने स्टैट्यूट यानी कि लॉ अलग से नहीं बनाया है, ओके। सो लेट्स मूव ऑन टू द सेवेंथ क्वेश्चन फॉर द डे, विच ऑफ द फॉलोइंग आर द ट्रिब्यूटरीज ऑफ रिवर चंबल, चंबल का इसमें से ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी हैं, सो इज इट पार्वती, Yes, it is. Is it Banas? Yes, it is. Is it Kalisindh? Yes, absolutely. Is it Tones? No. Tones is the tributary of River Yamuna. Okay. So, kya ho jayega sahi jawab? 1, 2 and 3. Right? That is C. 1, 2 and 3. Parbati, Banas and Kalisindh. They are the tributaries of the Chambal River. Whereas Stones is the tributary of Yamuna River. तो क्यों डिस्कस कर रहे हैं हम ये क्वेश्चन, सो चंबल रिवर इन ICU, रिवर फ्रंट अ ब्लॉट ऑन एनवायरमेंट सेज एक्सपर्ट, तो चंबल रिवर को बचाने की जरूरत आन पड़ी है, ओके, बहुत ही ज्यादा खतरे में है, खतरे में क्यों है, ये सारे इवेंट्स की वजह से, ओके गाइस। सो लेट्स प्रोसीड ऑन टू द एक्सप्लेनेशंस, व्हाट वी कैन सी हियर, ओके, सो कालीसिंध है, पार्वती है, बानस भी है, ठीक, तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, लेकिन ध्यान रखना टोन्स किसका है, टोन्स बिलोंग टू रिवर यमुना एंड नॉट रिवर चंबल, ओके। चलिए, सो हियर वी गो विद एट्थ क्वेश्चन फॉर द डे, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट रिगार्डिंग द स्वेज कैनाल, ओके, देखो क्या बताना है, करेक्ट किसके रिगार्डिंग, स्वेज कैनाल के रिगार्डिंग, ओके। So the Gulf of Aqaba is located to the east of Suez Canal. Absolutely correct. The Suez Canal handles nearly 12% of the world trade by volume. Ye bhi puri tarike se sahi hai. Third statement. India is the
टॉप इंपोर्टर ऑफ क्रूड ऑयल एंड प्रोडक्ट्स वाया स्वेज कैनाल। ये स्टेटमेंट भी पूरी तरीके से सही है। तो क्या हो जाएगा हमारा सही जवाब? बोले तो पहला भी सही, दूसरा भी सही, तीसरा भी सही। सो हमारा सही जवाब हो जाएगा डी, दैट इज 1, 2 एंड 3। अब ये क्वेश्चन न्यूज में क्यों है? सो हियर इट इज, स्वेज कैनाल इकोनॉमिक जोन कोलैबोरेट्स विद ग्लोबल ऑपरेटर्स टू बूस्ट पोर्ट्स। ओके, सो दैट इज वाई दिस क्वेश्चन इज हियर इन आवर सेशन। और एक्सप्लेनेशन की अगर हम बात करें तो तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो तीनों ही ये अपने आप में हमारे एक्सप्लेनेशन हो गए। ओके, सो इंडिया इज द टॉप इंपोर्टर ऑफ क्रूड ऑयल एंड प्रोडक्ट्स वाया स्वेज कैनाल, हायर देन चाइना, साउथ कोरिया, सिंगापुर, अकॉर्डिंग टू द डेटा फ्रॉम वोर्टेक्सा एंड ऑयल एंड गैस एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म। ठीक है, क्या नाम है कंपनी का? वोर्टेक्सा। एंड मोर देन 2/3 ऑफ इंडिया क्रूड ऑयल कम्स फ्रॉम द गल्फ रीजन, नो डाउट इन दैट। ओके, अगर आप बात करोगे गल्फ ऑफ अकाबा की, इट इज अ लार्ज गल्फ एट द नॉर्दर्न टिप ऑफ रेड सी, ईस्ट ऑफ सिनाई पेनिनसुला, वेस्ट ऑफ अरेबियन पेनिनसुला, एंड स्वेज कैनाल इज लोकेटेड वेस्ट ऑफ द गल्फ ऑफ अकाबा। ओके, ओके, सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे। रिसेंटली सेंट्रल बोर्ड ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड कस्टम्स रिलीज्ड न्यू रूलिंग फॉर जीएसटी ई इनवॉइसिंग। सो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट? क्या बताना है हमें? इज और आर करेक्ट अबाउट इट? ओके, सो आफ्टर न्यू रूलिंग, फर्स्ट स्टेटमेंट, आफ्टर न्यू रूलिंग ई इनवॉइसिंग कैन नॉट बी इश्यूड फॉर बी टू बी ट्रांजेक्शन, बोले तो बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजेक्शन। एब्सोल्यूटली रॉन्ग, दे कैन बी इश्यूड। सेकेंड स्टेटमेंट, टैक्स पेयर्स विथ 5 crore रुपीज प्लस टर्न ओवर इन एनी फाइनेंशियल ईयर फ्रॉम 2017-18 शैल इश्यू ई इनवॉइसेस फ्रॉम 1st August ऑनवर्ड्स। तो अगर हम बात करें CBIT, सेंट्रल बोर्ड ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस, और कस्टम्स की, तो इनके निकाले हुए नोटिफिकेशन के थ्रू, रूलिंग के थ्रू अगर हम बात करें तो ये स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही है। तो क्या हो जाएगा सही जवाब हमारा? दैट इज B2 ओनली, फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, ई इनवॉइसिंग वहां हो सकती है B2B ट्रांजैक्शंस में, तो फर्स्ट स्टेटमेंट स्टैंड्स रॉन्ग एंड सेकंड स्टेटमेंट स्टैंड्स एब्सोल्युटली करेक्ट। ओके, सो गाइस दैट्स इट विद द 9th क्वेश्चन, वी मूव ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे, that is the 10th question what we have here in our on our screens. The carbon credit trading scheme recently in news, which of the following statements is or are correct about it? Okay, kya batana hai hame? Correct kya hai isme se? So it is a joint collaboration of Niti Aayog and Climate Change Department. Pehla statement puri tarike se galat hai. It is the joint statement, or sorry, joint collaboration of Ministry of Power and Ministry of Environment. Power plus Environment Ministry ka ye joint collaboration hai, na ki Niti Aayog aur Climate Change Department ka. Okay, to pehla statement hamara ho gaya galat. Take second statement. It will focus on potential energy sectors in India. Yes, this statement is absolutely correct. And third, to monitor progress effectively, sector-specific GHG emissions, intensity benchmarks and targets will be developed. Yes, this statement is also correct. Okay, to monitor the progress effectively, sector-specific GHG emissions, GHG bole to green हाउस गैस emissions, intensity, benchmarks and targets will be developed. तो second statement is also correct, third statement is also correct, first statement is wrong. तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? That is C, 2 and 3 only. Okay guys, so I hope everything is clear. और देख लेते हैं एक बारी कि ये question news में क्यों है. So it is here, Ministry of Power and Ministry of Environment, Forest and Climate Change to develop carbon trading scheme for decarbonization. जैसे कि हमने अपने DCA session में भी बात करी थी Kyoto Protocol की, COP15 की, ठीक, ये उसी तरफ इशारा है, even COP22 की भी.
ओके तो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज एंड मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने कोलैबोरेट किया है फॉर द कार्बन ट्रेडिंग स्कीम. ओके गाइस, सो आई होप एवरीथिंग इज क्लियर फ्रॉम दिस सेशन. सो सी यू ऑल, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग. सी यू ऑल इन द वेरी नेक्स्ट सेशन. टिल देन, बाय बाय, टेक केयर, स्टडी वेल. जय हिंद.